इस बदलते हुए मौसम में जुकाम, खांसी, बुखार एक आम सी बात है। जब मौसम चेंज होता है तो सर्दी और गर्मी ऑल्टरनेट चलती रहती है, जिसकी वजह से हमारी इम्यूनिटी वीक हो जाती है। हम फ़ैन ऑन करके बैठते हैं तो सर्दी लगने लगती है, फ़ैन ऑफ़ करते हैं तो गर्मी लगने लगती है। इसी सर्द गर्म के कारण हम बड़ी जल्दी इन्फेक्शन की लपेट में आ जाते हैं। तो आइए बात करते हैं कुछ होम रेमेडीज़ जिन्हें यूज़ करके आप इस बदलते हुए मौसम में बीमार ना पड़े। सबसे पहले आधा चम्मच अदरक के रस को लेकर आधा चम्मच शहद में मिक्स करके सुबह शाम उसका सेवन कीजिए। जो सेकंड रेमेडी है वो है काली मिर्च, तुलसी और अदरक। इन तीनों की चाय बनाकर, हर्बल टी बनाकर, यानी कि पानी में इन्हें उबालकर उस पानी को गरम गरम ही सिप सिप करके पीजिए। इसका भी आप यूज़ दिन में 2 बार कर सकते हैं। और अगर आपकी इम्यूनिटी काफ़ी वीक रहती है तो ये परफेक्ट मौसम है च्यवनप्राश स्टार्ट करने का। आप च्यवनप्राश का रेगुलर यूज़ आज से ही शुरू कर सकते हैं। च्यवनप्राश का लगातार यूज़ आपकी इम्यूनिटी को काफ़ी ज़्यादा अच्छा रखता है।